सो हाय गाइस, दिल्ली की दो मशहूर हस्तियों के साथ यानी कि सान्या और मलाइका, इनके साथ मैं आ गया हूँ मसाला कैफ़े जो कि आरडी सिटी मॉल गुड़गांव में लोकेटेड है। तो आज ये लोग करने जा रहे हैं एक चैलेंज, और वो चैलेंज आपको पता लगेगा जब ऊपर पहुँचेंगे। सो लेट्स गो। सो हाय गाइस, एज डिसाइडेड हम आज खाने वाले हैं चिकन विंग्स मसाला कैफे में। तो कौन तुम लोगों में से सबसे ज़्यादा खा सकता है? I guess you can try it. तो तुम्हें Let's चिकन try our best. Yeah. तुम्हें try चिकन that. विंग्स पसंद है, तो उसमें क्या पसंद है सबसे Did you ज़्यादा? chicken? हाँ. Obviously, we love chicken. एंड व्हाई डू यू लव चिकन? Taste. Yeah. हाय गाइस, एज डिसाइडेड ये रहे तुम्हारे चिकन विंग्स। They look so delicious. So guys, the rules are very simple. You eat it and you win it. And जो हारेगा उसको मिलेगी punishment. And your time starts. Actually, there is no time limit. So and your time starts now. Guys, here's the second round of the chicken wings. And अब देखते हैं नाक से पानी आ रहा है यार. लोगों के नाक से आता है, मुंह से पानी आता है, पानी से पानी आता है। रिपीट, जो सबसे पहले शुगर सिरप मंगवाएगा वो गेम हार जाएगा। तो गाइस, दोनों ऑलरेडी 8 पीसेस खत्म कर चुके हो। That's why. 10. 10 please. Oh, that's so amazing. Let's see who's gonna win. हाँ यार. एक्चुअली में बस हो गई है अब. Come on, you can do it. एक मलाइका हार्ड नहीं मान रही बिल्कुल भी। मेरे को पनिशमेंट नहीं करनी। देखा?
चीनी दो चीनी चीनी आर यू श्योर? लॉक कर दिया जाए एंड वी एंड इट। हियर इट इज। 11 खाए हैं। आई वाज ऑन माय 12th piece। यू आर ऑन योर 12th piece। So guys, अभी भी अगर लगाया जाए तो एक से ही जीती है मलाइका। And that's okay. So congratulations, we have a winner over here. And that's Malaika. Sanya, you lose. So guys, हमारी लूजर यानी कि सान्या और हमारी विनर यानी कि मलाइका। अब आज करना क्या है, अब सान्या को मलाइका को इम्प्रेस करने के लिए एक पनिशमेंट करनी होगी और वो पनिशमेंट बहुत सिंपल है। पनिशमेंट में उसको उठे बैठे करने हैं लोगों के सामने। तो लेट्स सी हाउ इट्स गोना बी। वी आर इन द आरडी सिटी मॉल, तो जो कि गुड़गांव में है, तो हम वहाँ पे उसकी पनिशमेंट करवाएंगे। तो सान्या एज डिसाइडेड तेरे को एक पनिशमेंट तो करनी पड़ेगी और पनिशमेंट बहुत सिंपल है। तेरे को 10 बार उठा बैठा करना है मलाइका के लिए। सो लेट्स गो। Let's go. 3, 2, 1, go। थैंक यू सो मच। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और नीचे कमेंट करना अपना बेस्ट पार्ट। और हमें फॉलो करना मत भूलना। फॉलो करना मत भूलना। जरूर फॉलो करना। इनको इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो करना। अपने हैंडल तो बताओ। वो टिंग टिंग करके आप डाल देना ना। बट स्टिल बताओ लोग, बताओ प्लीज। गाइस, सान्या खट्टर ऑन इंस्टाग्राम। बोलो बोलो। मलाइका ऑन इंस्टाग्राम। And as usual, the Gradient Foodie on Instagram. So hi guys, we have Gaurav Sehgal, who is the GM of Masala Cafe. And hello Mr. Gaurav, how are you doing? Hey, Shukrit, how are you? I'm good, how about you? Everything is going well. ओह चूर चूर नान, ये मेरा यहाँ का सबसे फेवरेट चीज़ रहा है। ये मेरे यहाँ का सबसे फेवरेट चीज़ रहा है। गाइस अगर आप देखोगे इसमें पनीर मखनी के साथ सर्व करते हैं और ये उनका चूर चूर नान है, जो कि एक टावर लगता है और बहुत अमेजिंग है खाने में। तो गाइस मैं जब भी यहाँ आता हूँ आरडी सिटी मॉल में, तो मेरा एक फेवरेट स्पॉट है मसाला कैफे और मैंने हर बार आके यहाँ पे चूर चूर नान तो खाना ही खाना, चाहे जितनी बार ही हो जाए। तो गौरव जी, आपका क्या व्यू पॉइंट है इसके बारे में, चूर चूर नान के बारे में? हमारी मसाला कैफे एज अ प्रोडक्ट अगर हम बात करें, चूर चूर नान हमारे यहाँ की स्पेशलिटी बन चुकी है आज की डेट में। रही बात इसके क्रिस्पीनेस की, इसके टेक्सचर की, इसके फ्लेवर्स की, आप लोगों की तारीफ हो चुकी है। 6 महीने पुराना ये रेस्टोरेंट है, बट आज की डेट में ऐसा लगता ही नहीं है कि इतना क्राउड, इतना ओवरवेलमिंग, इतना ज़्यादा प्यार आप लोगों का। बिकॉज हम लोग फूडी हैं, हम इंडस्ट्री में 20 साल से, ठीक है। हमारे और भी रेस्टोरेंट हैं, इंडियन ग्रिल रूम आपने नाम सुना होगा, राइट, बहुत ही पॉपुलर 8 साल पुराना बुफे रेस्टोरेंट है। उसके बाद करने 8 साल की मेहनत के बाद हम एक चीज़ लेके आए, मसाला कैफे। और पूरे गुड़गांव, दिल्ली एनसीआर में फैमिली रेस्टोरेंट की बहुत कमी है। यहाँ पे कॉर्पोरेट हैं, यहाँ पे लिकर बेस्ड रेस्टोरेंट्स हैं, यहाँ पे ब्रूरीज हैं, फैमिली रेस्टोरेंट नहीं है। उसकी बहुत कमी है एक्चुअली में देखा जाए। आप भी इस चीज़ को मानते होंगे। बिल्कुल बिल्कुल। और रही बात इंडियन, जो चांदनी चौक में चीज़ें मिलेंगी, हाँ। और पुराने दिल्ली में जो प्रचलित है हमारे यहाँ की आज की डेट में, ये देखा जाए तो दिल्ली की मेन फूड जिसकी बात करेंगे तो यही है, ठीक है। और उसी को देखते हुए हमने ये चीज़ प्रोडक्ट बनाया
और ओवरऑल अगर हम खाली दिल्ली की बात करें तो आज की डेट में मॉडर्नाइजेशन का ज़माना है, ठीक है जी। और मसाला कैफ़े एज अ प्रोडक्ट अगर हम देखा जाए तो यहाँ पे बच्चे से लेके बूढ़े तक, मतलब यहाँ पे कोई एज बैरियर नहीं है किसी भी चीज़ को लेके, तो सबके लिए सब कुछ है। रही बात आप छोले भटूरे से लेकर सुशी तक, मतलब बिलीव कर सकते हो किसी चीज़ को? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। सुशी भी रख रहे हो, छोले भटूरे भी रख रहे हो, रात को भटूरे, चूर नान और लॉट ऑफ कॉन्टिनेंटल आइटम्स, लॉट ऑफ चाइनीज एंड इंडियन कुजीन, मतलब सब कुछ है। आप सोच के देखो, मतलब एक ब्राउनी, एक हॉट चॉकलेट फज, एक ओरियो क्रम्बल, एक चूर नान, एक जापानीज सुशी ऑथेंटिक, ऐसा मिक्स किसी रेस्टोरेंट में मिलेगा क्या? आपने देखा? आप तो इतने सालों से नहीं, मैंने बिल्कुल नहीं देखा। ये एक स्पेशलिटी है मसाला कैफे की, ये एक चार्म है, ये एक फील है आज के डेट में देखा जाए तो। ये पर्सनली मेरा फेवरेट है। हमने बहुत मेहनत करी इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए और सारी दुनिया इसको लाइक कर दिया, तो आप कृपया करें, एंजॉय करें। और चलो गाइस, अभी ट्राई करके बताता हूँ कि कैसा है। जो कि मुझे पता है बहुत अमेजिंग ऑलरेडी है और मेरा फेवरेट रह चुका है। तो आ जाओ जी, खा के दिखाते हैं आपको भी। ये देखो, पनीर मखनी की ग्रेवी है पूरी, अच्छा खासा मक्खन है उसके ऊपर। थोड़ा सा फैट बढ़ाएगा, थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा, कोई दिक्कत नहीं, बट टेस्ट के लिए इतना तो बनता है। आ गया ना मतलब? मैं नहीं रुक सकता, ये बहुत अच्छा है। बाहर में राइटिंग generally one of the best food naans I've ever had. Thank you so much. Thank you so much. Loved it.